सर। लेटेड भाई सो लेट स्टूडेंट स्टूडेंट गुड मॉर्निंग चलो इलेवन स्टूडेंट्स आते हैं लाइक दैट Okay, tell me what exactly we did in the last lecture, students. Students, can you tell me what exactly we did in the last lecture? Principle of capacitor. Principle of capacitor. Okay. Friends, can anybody tell me what exactly the principle of a capacitor is? The question is that Prerna, Anitiv, Chirag, Mindin, Kashish is there, Kosh, Komal is there, Sharad. Need the powers there. Okay, students. You will have lectures today after this. Yes, sir. What time you will have, Nidip? Sir, I have at 11:40. Other CS students have at 10 or 9:30, I guess. 9 o'clock I have in yet. Which lecture do you have at 9:10? Chirag, can you unmute yourself, Chirag? Oh. Okay. Students, let's continue further, right? Okay. So in the last lecture, I told you about capacitor students and I told you about the principle of a capacitor. Can anybody tell me what is the principle of a capacitor student? When an earth's uncharged conductor is brought near a charged conductor, the capacitance of the conductor increases. Very good, Nathan. You are excellent. I know today you are doing very great. Very good. Thank you, sir. Good. Nice. Okay. So now when you speak about the formula for capacitance, students, listen carefully, students. It is said that your charge stored in a capacitor, students, is directly proportional to the potential difference V applied across the ends of the capacitor. Now, when you look at the capacitor, students, there are different types of capacitors you can consider. Capacitor, students, can be considered as spiral blade. Okay. Capacitors can be considered to be circular. You can consider circular. Capacitors can be cylindrical also. So there are three types of capacitors we can consider: parallel plate capacitors, circular capacitors, spherical capacitors, and cylindrical capacitors. Your books are giving you with respect to what? Parallel plate capacitors. Now, when I speak about parallel plate capacitors, these are simple made up of, you can say, metallic conductors we consider at a certain distance apart from each other, and they are in form of a plate having certain surface area. The two ends are connected to a supply voltage, we consider. Now, as I go on giving the charge onto it due to the external potential, what happens? There will be some charge induced. And if reconnect, I told you very clearly what Native she said it is. When an uncharged earth conductor is brought closer to a charged conductor, what happens? The capacitance increases. Yani, suppose my isko positive
लेता हूँ तो ऑटोमेटिकली एक नेगेटिव चार्ज यहाँ पे इंड्यूस होगा, तो बाहर की तरफ कौन सा होगा, पॉजिटिव चार्ज होगा। लेकिन हम इसको क्या करते हैं, हम इसको अर्थ कर देते हैं। डू टेक केयर ऑफ द स्टूडेंट्स, वी अर्थ इट इन दिस केस। इफ इन केस इफ आई हैव टू कंसीडर द अर्थिंग हैज बीन डन इन दिस केस, सो व्हाट हैपेंस इन दैट केस, such a capacitor, such a parallel plate we consider as a capacitor, and it can go on store charge in that case. So jabhi bhi tum diagram banaoge capacitors ka, I'm getting it, so you can show it parallel plate with two ends, lekin jab isko circuit mein fix karoge na students, ye symbolic you have to do, ye symbol iska capacitor ka symbolic way aise represent karta hai. अगर इसी के ऊपर मैंने एरो डाल दिया तो वो क्या हो गया, वेरिएबल कैपेसिटर। वो क्या हो गया, वेरिएबल कैपेसिटर। ये है तुम्हारा कैपेसिटर, फिक्स कैपेसिटर, और ये इसका सिंबल है, यू कैन कंसीडर, एग्री। लेकिन जब भी तुम सर्किट में फिक्स करोगे स्टूडेंट्स, तो कैपेसिटर हमेशा अर्थ होना चाहिए, द अदर प्लेट शुड बी अर्थ। यानी एक एंड में तुम्हें यहाँ पे प्लस क्यू मिलेगा, यहाँ पे माइनस क्यू मिलेगा, इनका सरफेस एरिया ऑफ प्लेट होगा ए, डिस्टेंस होगा डी, गेटिंग इट, एंड इनसाइड वी कैन हैव अ मटेरियल मीडियम इनसाइड इट। नाउ दिस इज अर्थ कंडक्टर, इट्स कंप्लीटली अर्थ बरी रेड बी एंड। होप द डायग्राम इज क्लियर विद द स्टूडेंट्स। अभी यहाँ पे हम देखोगे तो ये जो चार्ज का डिपॉजिशन है स्टूडेंट्स, चार्ज के यहाँ पे डिपॉजिशन वो किसके ऊपर डिपेंड होता है, आई कैन इंक्रीज द मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज स्टूडेंट्स बाय सिंपली इंक्रीजिंग द पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन द टू प्लेट स्टूडेंट्स। यानी जैसे जैसे मैं पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ाते रहूंगा स्टूडेंट्स, द मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज इंड्यूस ऑन टू इट ऑल्सो विल गो ऑन इंक्रीजिंग। जैसे जैसे मैं पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन द टू प्लेट्स बढ़ाते रहूंगा, मैग्नेटिक ऑफ चार्ज डिपॉजिटेड ऑल्सो गोज ऑन इंक्रीजिंग। यानी यहाँ पे ज्यादा पॉजिटिव और यहाँ पे नेगेटिव चार्ज डिपॉजिट होता है, लेकिन ये जो डिपॉजिशन है, क्या विल इट बी कंटिन्यूसली डिपॉजिटेड, कैन इट गो ऑन फॉर लॉन्गर, नॉट एट ऑल। क्योंकि अगर सपोज मैंने चार्ज ये पॉजिटिव एंड है ऑलरेडी, ये पूरा इलेक्ट्रिकली चार्ज हो गया है, ये नेगेटिव भी चार्ज हो गया है, सपोज अगर मैंने और चार्ज ऊपर डिपॉजिट करना चाहा, दिस इज फुल्ली चार्ज, यहां से चार्ज को डिस्चार्ज नहीं हो रहा है, चार्ज इज नॉट गेटिंग डिस्चार्ज, ये चार्ज हो चुका है, यहां से डिस्चार्ज नहीं, यानी तुम लोग यूज नहीं कर रहे हो, लेकिन फिर भी हमने वोल्टेज बिठा के रखा है। अगर सपोज मैं एक्स्ट्रा उसको चार्ज डिपॉजिट करना चाहूं भी तो क्या होगा, इफ आई ट्राई टू पुट एन एक्स्ट्रा चार्ज ऑल्सो ऑन टू, क्या होगा, ये एक्स्ट्रा चार्ज उसके ऊपर रहेगा ही नहीं स्टूडेंट्स, इनको क्या मिलेगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ रिपल्शन मिलेगा। तो समझ में आ रहा है, तो यहाँ सर ऑलरेडी प्लेट है, प्लेट के ऊपर ऑलरेडी पॉजिटिव चार्ज है और ये पूरा पॉजिटिवली चार्ज से भरा हुआ है, तो आपने ऊपर और पॉजिटिव चार्ज डाल दिया तो क्या होगा, दैट विल गेट अ फोर्स ऑफ रिपल्शन। यानी एवरी कैपेसिटर a certain capacity to hold electric charge, to hold maximum electric charge. This is called capacity of charge capacitor or charge condenser. Clear hua students? Every capacitor has a certain capacity to hold maximum electric charge. उसके beyond वो ripple होगा। अगर यहाँ पे negative है और मैंने और negative charge पे deposit करना शुरू किया तो उसको भी repulsion मिलेगा। तो हर एक का एक capacity होता है, उसको हमने क्या नाम दिया है, कैपेसिटेंस। किसका, चार्ज कैपेसिटर का, या उसका दूसरा नाम होगा चार्ज कंडेंसर। इज दिस मच क्लियर?
Will this this much clear? अरे हाँ या ना तो बोलो. नेदीप कहाँ गए हो? तुम अकेले ही हो यहाँ पे टीम इन द क्लासरूम. नेदीप प्लीज हेल्प मी, व्हाट आर यू डूइंग? चिराग हैज सेड इट यस. थैंक यू चिराग. यस स्टूडेंट्स आर कमिंग सो लेट. आई डोंट अंडरस्टैंड दैट. बारिश की वजह से लेट हो रहा है क्या? तो घर पे बैठे बैठे लेक्चर लेना है तो बारिश का क्या है? Student, so what exactly I told you? Intact capacitance hoga. Are you getting it? And that is what you consider is your C. Its variable is C. So, look, Q is proportional to V. जैसे V बढ़ाओगे, Q भी बढ़ेगा. जैसे तुम V बढ़ाओगे, Q बढ़ता रहेगा और charge deposit होता रहेगा. लेकिन ये capacitor को hold करने की कोई capacity होनी चाहिए. And that is called as capacitance. तो अगर मैं ये प्रोपोर्शनल सिंबल निकालता हूं तो क्या होगा? तो दैट इज सी इनटू वी, यानी ये तुम्हें कांस्टेंट मिलेगा. सी सी का मतलब क्या है? कैपेसिटेंस ऑफ अ चार्ज कंडेंसर. दिस इज कॉल्ड एज कैपेसिटेंस ऑफ अ चार्ज कंडेंसर. अभी ये सी किसके ऊपर डिपेंड हो सकता है स्टूडेंट्स? कैन एनीबडी टेल मी? सी एक कॉन्स्टेंट है, कैपेसिटेंस है, ये किसके ऊपर डिपेंड होगा? तुम क्या करोगे? सी सिंपली डिपेंड्स ऑन टू द मटीरियल ज्योमेट्री एंड मीडियम बिटवीन प्लेट्स. आंसर सुनना, ये सी जो कैपेसिटेंस है वो किसके ऊपर डिपेंड होता है? मटीरियल ऑफ कैपेसिटी, यानी कौन से प्लेट से तुमने बनाया. दूसरा उसकी ज्योमेट्री. इसे ज्योमेट्री का मतलब क्या? सरफेस एरिया, डिस्टेंस. क्योंकि मैंने क्लियर बोला सरफेस एरिया ऑफ द प्लेट इज ए डिस्टेंस बिटवीन द टू प्लेट्स इज डी. अगर सपोज मैंने डिस्टेंस कम कर दिया तो कैपेसिटेंस और बढ़ेगा. अगर मैंने एरिया ज्यादा लिया, सपोज एक स्टूडेंट ने बनाया कैपेसिटर जिसका सिलेंड्रिकल शेप है और दूसरे ने प्लेट लिया है, तो प्लेट लेने से क्या होगा? तुम्हें ज्यादा सरफेस एरिया मिलता है स्टूडेंट्स. You have a larger surface area in that case. So larger surface area, what exactly consider? More is the charge deposited in that case. So geometry ka depend hota hai. Tisra, medium between the two plates. Yani in dono plates ke beech mein I can introduce a medium. Kaun sa medium? Dielectric. Agar suppose main air rakhunga, to electric field lines can pass through it easily. Lekin jaise jaise k ki value badhegi, I getting it? Uska capacitance badhta rahega. I getting it? Is proportional to k we consider? इसका फॉर्मूला भी हम डिराइव करेंगे. क्या इतना क्लियर हुआ स्टूडेंट्स? अच्छा ओके. धीरे धीरे स्टूडेंट्स आप हो रहे हैं, आराम से अपने फुर्सत से आ रहे हैं. नाउ व्हेन आई स्पीक अबाउट द यूनिट, व्हाट एग्जैक्टली यूनिट विल बी? व्हाट एग्जैक्टली यूनिट विल बी? सो Q इज इक्वल टू C इनटू V. सो नाउ इफ आई हैव टू गो फॉर द यूनिट, व्हाट एग्जैक्टली? C इज इक्वल टू Q बाय V. एग्री? सो चार्ज इज कंसीडर्ड टू बी इन कूलम, पोटेंशियल डिफरेंस इज इन वोल्ट. So capacitance will be in farad. 1 coulomb upon 1 volt is equal to 1 farad. यानी अगर किसी ने पूछा स्टूडेंट व्हाट इज द SI यूनिट ऑफ कैपेसिटेंस,
हमारा आंसर क्या होगा? अरे एकदम से बिट स्मॉलर, यह है तुम्हारा यूनिट. वेरी एग्जैक्टली कैपेसिटेंस इज सेड टू बी ऑफ 1 फैरेड. Capacitance of a charge condenser is said to be of 1 farad when a charge of 1 coulomb gets deposited due to a supply voltage of 1 volt. Yeah, when a potential difference of 1 volt, the answer is now, when a potential difference of 1 volt is applied across the ends of a capacitor, the charge stored in the capacitor is 1 coulomb, then the corresponding capacitance of the condenser or the capacitor is called 1 farad. लेकिन जब भी हम प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं स्टूडेंट्स, ये जो यूनिट है ना, ये लार्ज यूनिट नहीं होगा, बिकॉज ऑलवेज वी गो फॉर डिपोजिशन ऑफ स्मॉल अमाउंट ऑफ चार्जेस. यानी जब भी तुम प्रॉब्लम सॉल्व करोगे तो तुम स्मॉल चार्जेस के बारे में तुम ज्यादा करके प्रॉब्लम सॉल्व करोगे. यू विल नॉट गो फॉर डिपोजिशन ऑफ चार्ज इन किलो, मेगा, गीगा फैरेड. यू विल ऑलवेज ट्राई टू गो फॉर प्रॉब्लम्स बेस्ड ऑन टू मिली फैरेड, माइक्रो फैरेड, नैनो फैरेड, पिको फैरेड. अगर किसी ने पूछा व्हाट इज 1 मिली फैरेड, एनीबडी कैन टेल मी क्या होगा? कोई बता सकता है 1 मिली फैरेड क्या होगा स्टूडेंट्स? 10⁻³ फैरेड. वेरी गुड नेरिप, क्या है, यू आर सो गुड. अलग अलग नाम से कैसे यू आर एडमिटिंग ऑन अ ओके 10⁻³ फैरेड. 1 माइक्रो फैरेड कितना होगा? 10⁻⁶ फैरेड. वेरी गुड. व्हाट अबाउट नैनो फैरेड? 10⁻⁹ and pico 10⁻². Very good. ये तुम्हारा हुआ कंसेप्ट ऑफ कन्वर्जन. ओके, मिली, नैनो एंड पिको एंड फॉर्मूलाबडी गिव द डायमेंशंस. अगर मैंने पूछा वो डायमेंशंस, चलो फाइंड आउट करो. I'm giving you 2 minutes. Dimension for capacitance. See, iske dimensions kya honge? Find out. I'm giving you all just 2 minutes for it. Start solving it fast. Iska dimensions hai capacitance ka. Right now. Is anybody getting an answer? I want dimensions of capacitor. और ये सब लोग ने पढ़ा हुआ है क्लास 11. Dimensions of capacitor. Aman, Krishnan, Prerna, Chinta,
मेघे भविष्य चिराग एलविस हिमांश पांडे हर्ष जानवी डिजॉल्व हरण कोमल मानसी पाथवी प्रजापति संकेत सोहम सिद्धार्थ anybody. Prince, कैसे निकालोगे capacitance? सी को सब कुछ बनाना था सीरीज के लिए की पाएगी चार्ज का डायमेंशंस ले लो पोटेंशियल डिफरेंस के डायमेंशंस ले लो क्या मिलेगा तुम्हें आंसर इफ यू हैव सॉल्वड इट m रेज टू माइनस वन l रेज टू माइनस टू p रेज टू फोर एंड करंट प्लीज ट्राई टू गेट दिस आंसर दिस इज मास लेंथ time electric current get the answer anybody is getting this answer you can just let me know about it Chirag has put forward his post Yes, Chirag. Can you unmute yourself? Can you unmute and can you give me some way of approach? Unmute करके बोलो. Post मत कर. So that everybody can hear it. Chirag, are you there? Chirag, what is this, my dear? Okay, fine. Doesn't matter. Prince Chirag has got the answer. Anybody else? Latif, are you getting it or not? देखो की भाई की मैंने ली है अभी सपोज वी को मैं कलर चेंज करता हूँ
वी को मैं क्या लिखूंगा सर, वी इसके लिए डब्ल्यू अपन क्यू, ये तो पता है ना, पोटेंशियल डिफरेंस इज द वर्क डन टू मूव अ चार्ज फ्रॉम वन पॉइंट टू अनदर, एग्री, तो वी को मैं क्या लिखूंगा डब्ल्यू अपन क्यू, तो क्यू अपॉन डब्ल्यू अपॉन क्यू बी इज इक्वल टू, तो देखो अभी इजी हो गया कि नहीं, वर्क तो तुम्हें मालूम है फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट होगा, इसको तो तुम लिखोगे न्यूटन मीटर, इसको तुम लिखोगे करंट इनटू टाइम का स्क्वायर, लिखा हुआ डायमेंशन मिल जाएगा तुम्हें। क्या क्लियर हुआ स्टूडेंट्स? हाँ स्टूडेंट्स, अरे हाँ या ना तो बोलो, ऐसे करता हूँ मैं भी चुपी बैठ जाता हूँ, ओके अचीव दैट, इफ देयर इज नो रिएक्शन टू अ पर्टिकुलर एक्शन देन इट्स ऑफ नो यूज पुशिंग योरसेल्फ इनटू द लेक्चर्स। Chirag is the only one who is responding it. The rest of them are all sitting mum. Pata nahi, the parents are there who is looking onto them, cross-check kar rahe hain. Chirag ne to answer bhi de diya. Parents bhi shayad sote honge koi. Parents bhi hai karke ki they should monitor. Aur tum log headphones wagaire leke baithe honge. Awaaz meri jaati nahi hogi parents ke paas mein. Please students, remove your headphones and put it onto a loud mic over there or speakers so that your parents should listen. Please parents, keep an eye on your kids. Your kids are not at all responding to the session. They're not answering. They're not writing anything. They're not responding. They're not solving anything. They're just sitting in front of the screen. This is what it is, isn't it? Jab score nahi hoga, tabhi bolenge ki nahi, we are not able to score because others are able to score. We are not able to score. स्कोरिंग जब भी नहीं होता है तभी ब्लेम करना है इंस्टीट्यूट के ऊपर एंड द कंसर्न पर्सन, पर अभी पूछ रहा हूँ आंसर दे रहा हूँ तो हार्डली वन पर्सन इज रिस्पॉन्डिंग टू दिस, एंड वॉज इट अ रॉकेट साइंस, ये रॉकेट साइंस है कैपेसिटेंस का, और तुम्हें टाइम दिया है 2 से 3 मिनट, नॉट इवन आई टोल्ड यू टू वेस्ट योर टाइम बिकॉज इट टेक्स सम टाइम इसको सॉल्व करने के लिए, नो यूज पुशिंग योरसेल्फ इनटू द लेक्चर, उससे अच्छा तो बैठो ही मत ना पहले पेरेंट्स, कॉलेज के लेक्चर सिंसियरली अटेंड करने नहीं है, आई डेंट हब के अंदर सिंसियरली अटेंड करना नहीं है, लॉकडाउन का रीजन बना के बताना है कि हमें नहीं हो रहा है, नेटवर्क का इशू बता के बोलना है कि हमें नहीं आ सकते हम लोग, हमारा वीक नेटवर्क है, चाहो तो मैं भी कर सकता हूँ वैसे, नेटवर्क सही नहीं है, एवरीथिंग इज फाइन ओवर हियर एट माई प्लेस, फिर भी मैं बोल सकता हूँ नेटवर्क वीक है, स्टूडेंट्स नो लेक्चर, एंजॉय योर लाइफ, वही चाहिए तुम लोगों को, टिपिकल इंडियंस की यही फितरत है, टाइम पे मेहनत करनी नहीं है, टाइम पे मेहनत करनी नहीं है, और जब डेट्स नजदीक आती है तभी दे स्टार्ट क्रिएटिंग प्रेशर ऑन टू देमसेल्फ, और पूरे घर को नचा देंगे, जैसे तुम ही बोर्ड एग्जाम्स दे रहे हो, तुम ही सीईटी दे रहे हो, और तो कोई दे ही नहीं रहा है ऑल ओवर महाराष्ट्र में, तुम अकेले दे रहे हो, जैसे जैसे डेट्स नजदीक आएगी तभी This is the way you're doing studies and students, nothing is going to help you along. It's such an important topic, you are doing it. Okay, now let us go for this arrangement of capacity. Before going for this, we'll simply go for the arrangement. At least capacities, if I happen to consider students, we can say that this capacities can be connected in series and can be connected in parallel. So now let us go for a short mathematical relation for capacitors connected in series. Okay. Connected in first series. And if I talk about series, then this will be my diagram. Okay. So this is the देखो आज जब ये 3 capacitors हैं, ध्यान से सुनना, ये तीनों capacitors एक के बाद एक लगे हुए, यानी किसी के साथ आपने जैसे उसे प्लस क्यू माइनस क्यू प्लस क्यू माइनस क्यू प्लस क्यू माइनस, दिस इज द capacitors ऑफ द फर्स्ट वन सी वन सी टू एंड सी थ्री, हाउ आर दे कनेक्टेड, दे आर कनेक्टेड वन आफ्टर अनदर, अगर मैं ई को क्लोज करता हूँ व्हाट हैपेंस, चार्ज स्टार्ट्स फ्लोइंग, व्हाट इज द पर्पस ऑफ दिस कैपेसिटर, टू स्टोर चार्ज,
और जब भी होगा तभी वो डिस्चार्ज भी कर सकेगा। ये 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 एक सिंपल है, सिलेंडर का सिलेंडर मैंने ये बताया था, सिलेंड्रिकल टाइप कैपेसिटर तुमने देखा होगा पंखे के अंदर। अगर तुम कोई सीलिंग फैन देखते हो तो उसके अंदर एक सिलेंडर होता है, तो वो क्या है सिलेंड्रिकल टाइप, यानी वो क्या करेगा चार्ज को पहले तो लेगा, स्टोर करेगा और ग्रेजुअली उसको रिलीज करेगा, डिस्चार्ज होगा, यानी चार्जिंग डिस्चार्जिंग, चार्जिंग डिस्चार्जिंग, दैट्स अ प्रॉपर्टी वी कंसीडर। लेकिन कोई भी कैपेसिटर जब वो चार्ज होता है तो एक हद होती है उसकी, उसकी एक लिमिट होती है, उसको हम बोलते हैं कैपेसिटेंस। उसके बियॉन्ड वो स्टोर नहीं कर सकता, रिपल्शन होना शुरू हो जाता है। इसका यूनिट है फैरेड, उसी को हम छोटे यूनिट्स में लेते हैं। इसका मैंने डायमेंशन दे दिया, एम रेस टू माइनस वन, एल रेस टू माइनस टू, टी रेस टू फोर, ए रेस टू। नाउ हाउ टू गो अबाउट फॉर डेरिवेशन, अगर सपोज मैंने ऐसा कुछ कैपेसिटीज दे दिया, तुम्हें सीरीज में दे दिया और मैंने पूछा इफेक्टिव कैपेसिटी निकालो, तो हाउ डू गो अबाउट। तो अगर स्टूडेंट देखो ना स्टूडेंट्स, ये सारे कैपेसिटेंस सीरीज में एक के बाद एक, अब यहाँ पे क्या हो रहा है स्टूडेंट्स, यहाँ पे चार्ज फ्लोइंग थ्रू ईच कैपेसिटर इज कांस्टेंट, चार्ज फ्लो इज कांस्टेंट स्टूडेंट, लेकिन पोटेंशियल डिफरेंस वी अक्रॉस ईच कैपेसिटर स्टूडेंट वो सेम नहीं है, वो डिफरेंट है। C1 के अक्रॉस अगर मैं पोटेंशियल डिफरेंस देखूं स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस है V1, यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस है V2, यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस है V3। यानी स्टूडेंट्स यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस डिफरेंट है, सबका चार्ज सबका सेम है, तो व्हाट एग्जैक्टली पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस ईच कैपेसिटर इज डिफरेंट। माना कि रेनिंग है, रेनिंग तुम लोग तो फिर भी घर पे हो, थिंक अबाउट दोस पीपल हु डोंट हैव होम्स, हाउ दे मस्ट बी हैविंग इट इन सच अ वायरल इन्फेक्शन के अंदर, कोरोना वायरस के अंदर भी, हाउ आर देयर सर्टेन पीपल हु आर मैनेजिंग इन द चॉल सिस्टम एंड ऑल, देयर माइट बी सर्टेन स्टूडेंट्स ऑफ आवर्स आल्सो हु आर स्टेइंग इन दैट, लेकिन उनको मैंने देखा उनका अप्रोच है कि नहीं सर वी विल बी ट्राइंग टू अटेंड इन स्पाइट ऑफ सो मेनी प्रॉब्लम्स दे आर हैविंग इट, पानी भरता होगा, ये होगा, वो होगा, there is a way of doing studies students. I say you can't just uplift yourself and try to be better. Reasons देके नहीं पढ़ना वो बोल सारे हैं, सारे reasons दे सकते हैं, जिसको काम नहीं करना उसके पास में हजारों reasons हैं for not doing work. पढ़ाई नहीं करनी है तो तुम्हारे पास बहुत सारे reasons हैं, फलाना नहीं है, देखना सही नहीं है, ये नहीं बराबर है, वो नहीं बराबर है, वैसे लेक्चर कंप्यूटर में नहीं लेते इसलिए हमें समझ में नहीं आता है, कंप्यूटर वाला को लेता रहेगा, लैपटॉप पे लेगा रहेगा तो बोर्ड पे नहीं लेता इसलिए समझ में नहीं आता है, ऑल सॉर्ट्स ऑफ रीजंस आर देयर हियर एंड देयर। दिस इज द वे ऑफ अप्रोच ऑफ स्टूडेंट्स हाउ टू रन अवे फ्रॉम स्टडीज। स्टूडेंट्स से बोल के रख रहा हूँ तुम प्लीज डोंट टेक इट एज अ जोक, यू ऑल आर स्टूडेंट्स ऑफ साइंस, तुम साइंस के स्टूडेंट्स हो ना कि कॉमर्स और आर्ट्स के स्टूडेंट्स हो, और तुम्हारे लिए स्कोप ज्यादा है स्टूडेंट्स, इंजीनियरिंग कॉलेजेस में आराम से एडमिशन मिल सकता है, एक पेंडेमिक का भी फायदा उठा के थोड़ा ध्यान से अच्छी तरह से पढ़ाई करो, ग्रास प्रॉपर नॉलेज, थोड़ा सा स्कोर करो सीईटी के अंदर और वॉट एवर इट इज उसके अंदर स्कोर करोगे तो आराम से तुम्हें डीजे संगी या विजेटीआई उसमें तुम्हें आराम से मिल जाएगा। You, why are trying to play around with your career advance and that by not doing studies on time? क्योंकि बहुत सारे ऐसे students हैं, तुम्हारे जैसे बहुत सारे students हैं जो इस pandemic का reason बना के पढ़ाई नहीं कर रहे हैं। अरे तो वो नहीं कर रहे तो उनकी सीट गई, तुम तो occupy करो, ये advantage तो उठाओ, ये advantage है, ये parents को बोलना चाहिए, ये एक type का opportunity है सबके लिए seat को grab करने का, भले तुम एवरेज बिलो एवरेज है तुम भी ग्रैब कर सकते हो सीट, लेकिन कोई स्मार्टली सोचता नहीं इसके बारे में। एग्जाम्स नहीं देना वो भी हावी हो जाता है, पेरेंट्स और स्टूडेंट्स बिल्कुल बोलते हैं एग्जाम नहीं मत लो, और अभी देखा 12th की एग्जाम्स नहीं ली तो अभी क्या हालत हो रही है सबकी, एग्जाम न लेने का ये प्रॉब्लम हो रहा है, उनका 10th का मार्कशीट देखा जा रहा है, उनका 11th का तुम लोग ने एग्जाम सीरियसली भी नहीं दी होगी, टीपी भाटिया में लाइटली दिया होगा, और ये तुम्हें भी अफेक्ट करेगा, अगर तुम्हारे लिए भी ये होगा ना अफेक्ट करेगा तुम्हें,
टेंथ का रिजल्ट्स के ऊपर है, इलेवेंथ का रिजल्ट्स के ऊपर है, ट्वेल्थ का रिजल्ट्स के ऊपर है. ट्वेल्थ के ऊपर क्या करेंगे वो एग्जाम्स लेंगे, तुम्हारी कॉलेज में एग्जाम्स लेंगी, प्रैक्टिकल्स भी लेंगे, क्योंकि उनको सबमिशन करना है डेटेड वाइज, और उसका वीडियो रिकॉर्डिंग्स भेजना है इस डेटेड की, क्योंकि सारे स्क्रीन के ऊपर डेट आती है. अगर मैं जूम का लेक्चर्स लेता हूँ तो ऊपर डेट आती है, टाइम आता है, तो वो महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड को देना पड़ता है. ऐसे ही हमें में नहीं होता सब कुछ. तो तुम्हारी भी एग्जाम्स होगी, कॉलेज वाले लेंगे, भले बोर्ड अगर तुम्हारे लिए सोचेंगे कैंसिल करने का, लेकिन अभी तक कुछ ऐसा आया नहीं है कैंसिलेशन का. स्टूडेंट्स, ये गलत समय में मत रहना कि हमारी भी एग्जाम कैंसिल हो जाएगी. ये गलत समय में जरा भी मत रहना. तुम्हारी एग्जाम्स एज शेड्यूल फरवरी में होगी, होगी और होगी. बोल देना अपने पेरेंट्स को. सीटी की भी एग्जाम्स भी टाइम से होगी, जेई की एग्जाम्स भी टाइम पे होगी. जेई की ले रहे हैं ना सारी, नीट की भी ले रहे हैं ना, वो एग्जाम्स कैंसिल हुई ऑल इंडिया लेवल की. बोलने वालों को तो बोलना है एग्जाम्स कैंसिल करने के लिए. जो इसको नहीं पढ़ना है ना, वो ग्रुप बना के बोल देते हैं. एक सर्टन सेक्शन ऑफ पीपल है जो ऐसे ऐसे पेरेंट्स को, ऐसे स्टूडेंट्स को एनकरेज कर देते हैं. लेकिन जितने भी सिंसियर पढ़ने वाले स्टूडेंट्स या सर्टनली पेरेंट्स जिनके पता है कि मेरे बच्चों ने बहुत मेहनत की है दो साल, वो कभी भी ऐसे पैटर्न में जाएंगे ही नहीं. वो चाहते कि एग्जाम्स हो. तो प्लीज ट्राई टू चेंज योर मोड ऑफ फॉर्मेट विद रिस्पेक्ट टू स्टडीज, नहीं तो पछताओगे आगे जाके. एंड अटेंड ऑल योर लेक्चर्स, भले वो कॉलेज के हो, इसके हो, कहां पे भी हो. अपना नेटवर्क को सेव करो, फालतू नेटवर्क मत यूटिलाइज करो यहाँ वहां. टाइम मिला तो लेके बैठ गए, कुछ दूसरी चीजों पर अवॉइड करो. हुआ तुम्हारे लेक्चर तो स्विच ऑफ कर दो, मोबाइल डेटा ऑफ कर दो. अगर मोबाइल डेटा पे है, जब लेक्चर करते हो मोबाइल डेटा ऑन करो. 3G पर डे का ले लो, एटलीस्ट आराम से 3 लेक्चर्स तुम ले सकते हो. ओके, नाउ सी, चार्ज फ्लोइंग इज कांस्टेंट ओवर हियर, पोटेंशियल वी अक्रॉस ईच कैपेसिटर इज डिफरेंट. सो कैन आई से व्हाट इज द टोटल पोटेंशियल डिफरेंस? सो द टोटल पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस, अगर तुम ये दो पॉइंट सेलेक्ट करता हूं हियर बी, व्हाट इज द टोटल पोटेंशियल डिफरेंस अक्रॉस ईच द बी बिलो बी1 टोटल इफेक्टिव कैपेसिटेंस किसके लिए? सीरीज के लिए, जिसको मैं सी एस लिखूंगा. यानी स्टूडेंट, ये सी एस क्या मालूम है? इफेक्टिव कैपेसिटेंस फॉर सीरीज कॉम्बिनेशन. तो अगर वी को मैंने क्यू बाई सी लिखा है, तो V1 को मैं क्या लिखूंगा? Q by C1, Q by C3. Why not Q1, Q2, Q3? Students, मैंने Q1, Q2, Q3 क्यों नहीं लिखा? Reason क्या है? V1, V2, V3, sorry, C1, C2, C3 लिखा है, V1, V2, V3 लिखा है, लेकिन ऊपर मैंने Q1, Q2, Q3 क्यों नहीं लिखा? Reason क्या? बताओ. Students, बताओ. सर आपने क्लियरली लिखा चार्ज फ्लोइंग थ्रू ऑल ऑफ दी कैपेसिटर्स कांस्टेंट है, सामने आंसर लिखा है. तभी जाके कुछ स्टूडेंट्स होते हैं जो बोर्ड के ऊपर से कॉपी भी नहीं कर सकते. और ये होता है स्टूडेंट्स, फिजिक्स के क्वेश्चन पेपर में एब्सोल्युटली प्रेरणा नाउ यू करेक्ट, इवन चिराग वाज आल्सो करेक्ट एट टाइम. स्टूडेंट्स ये भी ध्यान में रखना, फिजिक्स के क्वेश्चन पेपर जब भी तुम देते हो ना, एग्जाम देखो ना, टीवी बांटे वाले कहीं पे भी, तो क्वेश्चन पेपर के अंदर ही वहां पर भी कुछ आंसर्स लिखे हुए रहते हैं. कोई क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर क्वेश्चन नंबर 13 में होगा, क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर क्वेश्चन नंबर 7 में होगा. वो तुम्हें पूरा पेपर अगर तुम ध्यान से एनालाइज करोगे तो तुम्हें पता चल जाएगा कैसा है. एटलीस्ट 2 से 3 मार्क का, तुम 3 से 4 मार्क का कॉपी कर सकते हो क्वेश्चन पेपर के अंदर ही. उतना भी टैलेंट होना चाहिए बच्चे में. स्टूडेंट्स अगर मैं तुम्हारी ओपन बुक टेस्ट भी ले लूँ ना, ओपन बुक टेस्ट, तो मैं डिक्लेयर कर रहा हूँ ओपन बुक टेस्ट लेता हूँ, मैं तुम्हारे चैप्टर भी बोल देता हूँ मैं, और फिर मैं ओपन बुक टेस्ट लेता हूँ, फिर भी यू विल नॉट बी एबल टू स्कोर इट, बिकॉज तुम्हें ये भी नहीं पता है कि ये पार्ट कहाँ पे आ रहा है, ये पार्ट ये चैप्टर में कहाँ पे आएगा, बिकॉज ऑफ नॉट बीइंग स्टडीज ऑन टाइम.
सिर्फ पढ़ने वाले होंगे ना उनको पता होगा कि ये पार्ट इस चैप्टर में ये टॉपिक यहाँ पे आएगा, राइट हैंड साइड में टॉप कॉर्नर में या बॉटम कॉर्नर में। ये सिर्फ पढ़ने वाले स्टूडेंट्स को पता होता है, उनको तुम क्या बोलोगे जो नहीं पढ़ने वाले स्टूडेंट्स, उनको क्या बोलते हैं, रट्टा मारो। नो डियर प्लीज नो, दे आर नॉट मेमोराइजिंग, दे वॉन्ट टू बिकम समथिंग बेटर इन लाइफ। Nowadays students, education is of utmost importance. Tumne feel kiya hoga, I don't know whether you're feeling it or not, in this pandemic, how many people have lost their jobs? Which people are still existing, surviving? Qualification hoga, naam ke samne kuch degrees hogi, to tumka recognition milega, तुम्हारा पैकेज रहेगा, तुम्हें पेमेंट मिलेगा। अगर वो सब नहीं है तो टेक इट फ्रॉम मी, थिंग्स कैन गो रॉन्ग द अदर वे राउंड। सो प्लीज बी अ सपोर्ट सिस्टम फॉर योर फैमिली, बी अ स्ट्रॉन्ग बैकबोन फॉर योर फैमिली। फैमिली के लिए स्ट्रॉन्ग बैकबोन, बी अ स्ट्रॉन्ग बैकबोन फॉर योर डैड एटलीस्ट। सो व्हाट इफ यू आर अ डॉटर, सो व्हाट इफ यू आर अ सन, बी अ स्ट्रॉन्ग बैकबोन फॉर योर डैड। And try to change your mode of format. है तुम्हारे हाथ में, बहुत टाइम है, अभी ये जुलाई चल रहा है, ऐसे नहीं कि टाइम लूज कर दिया। ये सोच के चलो ना कि फेब में एग्जाम होगी, तो उसको देखते हुए स्टार्ट प्रिपेयरिंग। एक टाइम टेबल अरेंज करो, मैथ्स का, फिजिक्स का, केमिस्ट्री का अरेंज करके ट्राई टू प्लान इट एंड ट्राई टू डू स्टडीज। सीटी लेवल की बुक्स अगर तुम्हें दी गई है या सीटी के एमसीक्यूज दिए गए आईआईटी नाम से, तो वो वाले सॉल्व करो, इसके प्रॉब्लम सॉल्व करो। कुछ एक्स्ट्रा अगर असाइनमेंट दिए हुए तो वो सॉल्व करो, अगर वो नहीं है तो बाहर की बुक्स भी है, मार्वल जैसी बुक है, टारगेट जैसी बुक है, आई हैव रिटन द बुक, चेतना की, चेतना पब्लिकेशंस की, आई हैव रिटन द बुक, वो भी है। तो मींस यू हैव डिफरेंट वेज, यू कैन गो फॉर इट। यहाँ पे चार्ज रिमेन्स कॉन्स्टेंट, तो मैं क्यू को कैंसिल कर सकता हूँ, तो अगर मैं क्यू को कैंसिल कर दू तो क्या आंसर आएगा? सबको क्या मैं इसको इरेज कर सकता हूँ? मैं यस सर दे दिया। देखो जस्ट आई एम सॉरी, वेरी सॉरी टू से, व्हाई एम आई इंटरप्टिंग ऑल दिस थिंग्स। जिस स्टूडेंट ने जेई मेंस, जिस स्टूडेंट ने जेई मेंस का फर्स्ट अटेम्प्ट सीरियसली नहीं दिया, क्योंकि वो बहुत जल्दी था, जान में था, फिर उसने थोड़ा सा पढ़ने के बाद में थोड़ा सा ट्राई किया, फिर भी वो 99% तक पहुंचा नहीं, सेकंड अटेम्प्ट में भी नहीं हुआ, वो भी सोच रहा है कि मैं थर्ड अटेम्प्ट और फोर्थ अटेम्प्ट के लिए वेट करूँ। ओके, जान सोचना, अब पढ़ने वाले स्टूडेंट्स, पढ़ने वाले स्टूडेंट्स हालत देखो, अभी 25th को एग्जाम डेट आ गई है, दीज डेट्स आ रही है 25th, और देखो 25th यानी मंथ ऑफ जुलाई है, क्या बारिश। सोचो अगर तुम बॉम्बे के रहने वाले हो, तुम बेलेपाले के रहने वाले हो, या तुम कांदिवली के रहने वाले हो, और तुम्हारा सेंटर आता है खारगर सेक्टर सेवन, और इतनी हैवी बारिश हो गया तुम्हारा, थर्ड एंटर भी आई टाइप फिश, समझ में आ रहा है ये सब क्या होता है, एग्जाम्स का मतलब क्या होता है, हु नोज ऊपर वाला क्या खेल खेलता है, यू डोंट नो। अनसर्टेनिटी के लिए सारे प्रिपेयर रह सकते हो, यानी स्टूडेंट्स जब भी प्रिपरेशन करना है तो प्रॉपरली करो, उसको अच्छी तरह से करो। गॉड फॉरबिड अगर तुम फोर्थ अटेम्प्ट पे जाते हो, फोर्थ अटेम्प्ट चलो, तुम थर्ड अटेम्प्ट बहुत बारिश हुई, तुम घर से निकले भी आगे पहुंच ही नहीं पाए, तो रीजंस क्या, तुम नहीं पहुंच पाए, बाकी एग्जाम्स दे दी, तुमने नहीं दिए एग्जाम्स, गए फोर्थ अटेम्प्ट के टाइम पे गॉड फॉरबिड यू ऑल हैव फॉलन सिक, तबियत ही अच्छी नहीं है, दे ही नहीं सकोगे, तो क्या होगा, तो वो रीजन बन जाएगा। बारिश का अपना रीजन बता दिया, तबियत का रीजन बता दिया, ये सारे रीजंस हो के मेरे बच्चे ने परसेंटाइल नहीं स्कोर किया, कितना बुरा हुआ ना मेरे बच्चे के साथ में,
लेकिन बच्चे को ये नहीं मालूम था कि अटेम्प्ट वन भी था, बच्चे को ये नहीं मालूम था अटेम्प्ट टू भी था। तो ये मैं बोलना चाहता हूँ पेरेंट्स को, बच्चों को सपोर्ट करना बंद करो गलत चीजों में। इसलिए बोलता हूँ माइक को ऑन करो, लाउड स्पीकर पे रखो घर पे, एंड पेरेंट्स शुड हियर दिस, डोंट सपोर्ट योर किड्स फॉर अननेसेसरी थिंग्स। यस, एनकरेज देम, सपोर्ट देम, स्ट्रॉन्गली सपोर्ट करो। इसलिए स्टूडेंट्स कभी भी एग्जाम्स होगी, कभी भी मिस मत करना एग्जाम्स, हर एक एग्जाम्स को सिंसियरली दो, उसको फर्स्ट अटेम्प्ट में ही ट्राई टू क्रैक जितना होगा मैक्सिमम। सेकेंड और थर्ड अटेम्प्ट के लिए मत वेट करो, वो तुम्हारे लिए एक बोनस होता है, सेकेंड थर्ड फोर्थ अटेम्प्ट अपनी सुविधा के हिसाब से भी होता है। और एनटीए क्यों देती है, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी क्यों देती है, क्योंकि कभी सीबीएसई की बोर्ड एग्जाम्स आ जाती है उस डेट के आसपास, किसी की महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड की एग्जाम्स आ जाती है, तो डेट के हिसाब से देते हैं। ऐसे नहीं कि बच्चों को फायदा है, नहीं, ये बोर्ड एग्जाम्स की वजह से वो थोड़ा सा सफल होना जरूरी है, इसलिए वो पैटर्न देते हैं। वैसे अगर सीबीएसई एग्जाम्स का 12th का बोर्ड एग्जाम्स आ गया, उसके पहले उसके बाद में तुरंत एग्जाम्स ले रहे हैं एनटीए वाले जेई की, तो उस टाइम पे महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड फोकस करके देता है। जो महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड के एग्जाम्स के आसपास डेट्स आती है, तो उस टाइम पे सीबीएसई के स्टूडेंट फोकस करके, यानी सबको अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं, तो वो अपॉर्चुनिटी को गलत तरीके से मत पकड़ो। और अगर तुम एचएससी का देखे हो, तो एचएससी में भी तुम्हें परसेंटेज जरूरत है। अब्रॉड करिकुलम में जाओगे, बाहर के करिकुलम में अगर जाना है, तो यहाँ पे एचएससी की मार्कशीट देखते हैं वो, तुम्हें 12th में भी उतना ही स्कोर करना पड़ेगा। और क्राइटेरिया भी 75% है तुम्हारे लिए, 2022 स्टूडेंट्स के लिए, 2022 के लिए कुछ अपडेट्स नहीं आए, सारे वैसे के वैसे हैं, नो चेंजेस, सारी एग्जाम्स टाइम पे, सारी क्राइटेरिया टाइम पे, सारे परसेंटेज टाइम पे, सारे कॉलेजेस का कट आउट भी टाइम उतना ही होगा, कुछ चेंजेस नहीं होगा। ये दिमाग में से निकाल देना जो बोल रहे हो हमारे भी एग्जाम कैंसिल हो, पेरेंट्स को बोल बोल के कन्विंस करोगे। और कुछ पेरेंट्स हैं जो बिलीव कर लेते बच्चों को। Okay, students, I've done it for series. Now, can anybody solve the formula for parallel? Parallel वाला formula कोई solve कर सकता है? I want to derive it by yourself. अभी suppose मैंने कुछ capacitors दिए हैं parallel. अब देखो, ये एक plate है, इसको मैं क्या करूँगा? Earthing दूंगा। अगर तुम्हें ध्यान होगा, उस diagram में भी मैंने earthing बताया था। यहाँ पे मैंने अर्थिंग दिया, नेगेटिव प्लेट को हमेशा, तो ये पॉजिटिव, नेगेटिव, एग्रीड। दिस इज कैपेसिटेंस C1, C2, C3, दिस इज पॉइंट B एंड पॉइंट C। आई वांटेड टू फाइंड आउट इफेक्टिव कैपेसिटेंस फॉर कनेक्टेड इन पैरेलल, क्या आंसर होगा? सॉल्व इट, आई एम गिविंग यू ऑल 3 मिनट्स फॉर इट प्रॉपरली। Anyone?
Any students? Anybody? Native, now you also started posting it. And you have your mic is working. Can you speak it out? The answer is correct. Native was given the answer. Anybody else? Very good, Chirag. Chirag ne proof karke de diya. Even Sahili has proved it. Pura unhone type karke. Sahili, tum type kyun kar rahe ho? Why can't you unmute? Sahili? Sir, mera awaaz voice aa raha hai. Are bahut acha aa raha hai awaaz. Bahut acha hai. Bahut hi sweet hai. Bolo. Sir, main pehle bol rahi thi tabhi pata nahi means kya ho raha hai. Ye chodo. To sahi sab sahi hai, okay? सब सही है, एकदम परफेक्ट। हाँ बोलो, कैसे करोगे? यहाँ पे क्या कांस्टेंट है शाइली और क्या डिफरेंट है बताओ? व्हाट इज कांस्टेंट, व्हाट इज डिफरेंट हो भैया? वापस बंद हो गई। चार्ज डिफरेंट है सर, चार्ज डिफरेंट है, एब्सोल्युटली डिफरेंट। यानी यहाँ पे मैं लिखूंगा प्लस क्यू वन माइनस क्यू वन, प्लस क्यू टू माइनस क्यू टू, माइनस क्यू टू पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है? कॉन्स्टेंट रहेगा, वी इज कॉन्स्टेंट, लेकिन व्हाट अबाउट द चार्ज? इज डिफरेंट, आई गेट इट, इज नॉट कॉन्स्टेंट। अब इसको तुम आगे कैसे करोगे? तो तुम क्या लिखोगे? व्हाट इज द टोटल चार्ज फ्लोइंग थ्रू पॉइंट पी एंड क्यू? टोटल चार्ज, यस बोलो। ये बोलो ना, क्यू वन प्लस क्यू टू प्लस क्यू थ्री। यस, हु सेज नेदित स्टार्टेड समथिंग? क्यू वन प्लस क्यू टू प्लस क्यू थ्री, आई गेटिंग इट नाउ? कैन आई पुट क्यू फोर इन टर्म्स ऑफ सी एंड वी? यस, यू नो That since Q is equal to CV, तो कहने से Q की जगह पर मैं CV लिखूंगा। यहाँ पे क्या होगा? C1. Will I put V1? No. क्या यहाँ पे V1 लिखूंगा? You no. Why no? Why no? What's the reason? Because potential difference is constant. Very good. ये तो ऐसे डांट रही है मुझे कि सर बराबर लिखो आप। C1 V, C2 V plus C3 V. Can I remove V common and cancel it? Yes. आ गया मेरा आंसर। C4 parallel क्या हो जाएगा? ये C effective है। ये सब में v कॉमन निकालते, तुम कैंसिल कर दोगे, ये तुम्हारा हुआ फॉर्मूला फॉर पैरेलल। स्टूडेंट्स अगर तुम ध्यान दोगे ना इसको, तुम अगर तुम देखोगे तो तुम्हारा करंट इलेक्ट्रिसिटी में तुम लोग ने पढ़ा होगा 10th स्टैंडर्ड में, अगर मैंने तीन रेजिस्टेंस दिए आर वन आर टू आर थ्री सीरीज में, तो तुम्हें मालूम है तुम्हारा फाइनल आंसर आर एस क्या आता था? आर वन प्लस आर टू प्लस आर थ्री। अगर वही तुमने पैरेलल में दिया मैंने,
तीन रेजिस्टेंस मैंने पैरेलल में दिया तो उसका फॉर्मूला क्या रहता है, 1 अपॉन Rp = 1 अपॉन R1 plus 1 अपॉन R2 plus 1 अपॉन R3, यानी पैरेलल का फॉर्मूला पैरेलल के लिए जा रहा था, सीरीज का फॉर्मूला सीरीज के लिए जा रहा था। लेकिन ये क्या है, ये क्या है, व्हाट एग्जैक्टली दिस, ये टोटली ऑपोजिट हो गया स्टूडेंट्स। ये जो सीरीज और पैरेलल का कांसेप्ट यहां पे है कैपेसिटर्स में टोटली ऑपोजिट हो गया। जहां पे हम सीरीज कैपेसिटर कर रहे थे वहां पे हमें पैरेलल का फॉर्मूला आना शुरू हो गया, और जहां पे पैरेलल का फॉर्मूला स्टूडेंट देखो वहां पे क्या फॉर्मूला आ रहा है, कौन सा फॉर्मूला आ रहा है, किसका आ रहा है, सीरीज का। आर यू गेटिंग स्टूडेंट्स, ये कनेक्ट हुआ तुम्हें स्टूडेंट्स, आर यू गेटिंग इट कनेक्टेड? अरे यार बोलो। यस सर, यस सर, ऑफ कोर्स स्टूडेंट्स आर मैसेजिंग आल्सो, चिराग इज गिवन। ओके, सो ये ध्यान रखना स्टूडेंट्स, पैरेलल एंड सीरीज कैपेसिटर्स के लिए यू हैव टू यूज द इफेक्टिव फार्मूला इन दैट केस, एंड द फार्मूला इज क्यू इज इक्वल टू सीवी वी कंसीडर। नाउ सपोज अगर मैं एक क्वेश्चन थ्रो करता हूं, लिसन केयरफुली, लेट्स सी हु कैन आंसर फॉर दिस। ओके, अभी आंसर सुनना स्टूडेंट्स, मैंने दिया है तुम्हें कुछ कैपेसिटर्स दिए है, एवरीबॉडी लिसन केयरफुली, कुछ कैपेसिटर्स दिए है, हर एक कैपेसिटर का कैपेसिटेंस सी है, हर एक कैपेसिटर का कैपेसिटेंस सी है, और ऐसे मैंने n नंबर ऑफ कैपेसिटर्स आर कनेक्टेड इन सीरीज। ओके, एंड देयर आर सर्टेन कैपेसिटर्स ऑफ सेम कैपेसिटेंस, इसका जो कैपेसिटेंस वो कैपेसिटेंस यहां पे भी मैंने लिया, एंड देयर आर n नंबर ऑफ कैपेसिटर्स कनेक्टेड इन पैरेलल। एग्री फ्रेंड्स, आई वांट यू टू गिव मी the ratio of effective capacitance of parallel to effective capacitance series for n number of equal capacitors connected in series and connected in parallel. I want the ratio. Kya question samajh mein aaya sabko? Students, kya question samajh mein aaya? Are haiya na to bolo. क्या नहीं, मैंने बोला, ओके, मैंने बोला कि कैपेसिटर ऑफ ईच, द कैपेसिटेंस ऑफ ईच कैपेसिटर इज सी, एग्रीड? ऐसे कुछ कैपेसिटर्स मैंने सीरीज में लिए और एन नंबर ऑफ ले लिए, उसका तुम्हें आंसर निकालना है फॉर एन नंबर ऑफ कैपेसिटर्स इन सीरीज, ईच ऑफ कैपेसिटेंस सी। फिर वही कैपेसिटेंस मैंने पैरेलल में लगा दिया एन नंबर ऑफ इट, उसका आंसर चाहिए और दोनों का रेशियो चाहिए, खत्म हो गया। सो व्हेन आई स्पीक इन इंग्लिश यू आर नॉट एबल टू कनेक्ट इट, व्हेन आई स्पीक इन हिंदी नाउ यू गॉट इट। व्हाट इज द क्वेश्चन आई आस्क यू, कैपेसिटर ऑफ ईच कैपेसिटेंस सी इज कनेक्टेड इन सीरीज एंड इन पैरेलल, फाइंड आउट द रेशियो ऑफ इफेक्टिव कैपेसिटेंस ऑफ एन नंबर ऑफ कैपेसिटर्स इन पैरेलल टू एन नंबर ऑफ कैपेसिटर्स इन सीरीज। I want CP by CS का ratio. Let's see who can get the answer now.
Is anybody? Okay, students. Shall I solve it? Can I solve it? तुम्हारे लिए? हाँ students. Students अब ये है क्या? चीज क्या है? सर आपने n नंबर कैपेसिटर सीरीज में ले लिए, तो ये सारे जब ये सीरीज में होंगे तो उनका फॉर्मूला क्या होगा? तो उनका फॉर्मूला होगा सर वन अपॉन सी इन सीरीज इज वन अपॉन सबका सबका कैपेसिटेंस सेम है सी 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 सबका, यानी टू. अगर सपोज मैंने टू लिया है वैल्यू तो टू माइक्रोफारेड टू माइक्रोफारेड टू, वैसे एन नंबर ऑफ देम है तो वन अपॉन टू प्लस वन अपॉन टू, क्योंकि सीरीज का है, सीरीज में पैरेलल का फॉर्मूला यूज हो रहा है स्टूडेंट्स, उल्टा हो रहा है यहाँ पे, इसका मैंने बोला उल्टा हो रहा है. तो वन अपॉन टू प्लस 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 goes on on the can I say n upon 2, वैसे ही पाल कर लो, पाल का फॉर्मूला तुम्हारे सामने है, टू टू माइक्रोफारेड तुम्हारे, तो व्हाट एग्जैक्टली सी इफेक्टिवली कंसीडर टू माइक्रोफारेड प्लस टू माइक्रोफारेड प्लस टू माइक्रोफारेड प्लस टू माइक्रोफारेड प्लस टू माइक्रोफारेड फॉर n नंबर ऑफ कैपेसिटर्स. तो कैन आई से n टाइम c. वेरी गुड चिराग, पूछा गया तुम्हें रेशियो पैरेलल टू सीरीज, तो पैरेलल में क्या आया तुम्हें एन टाइम्स सी आया, एग्रीगेट वन बाई सी एस इज एन बाई सी, हाँ तो सुना वन बाई सी एस इज एन बाई सी, वॉट इज सी एस, सी बाय एन, तो सी बाय एन सी सी विल गेट कैंसिल. तो क्या है आंसर तुम्हें, रेशियो ऑफ पैरेलल कैपेसिटेंस टू सीरीज कैपेसिटेंस इक्वल टू एन स्क्वायर. ये तुम्हारा फॉर्मूला हुआ एमसीक्यू के लिए स्टूडेंट्स, ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का फॉर्मूला है. जब एमसीक्यू सॉल्व करते हैं तो स्टूडेंट्स ये डायरेक्टली एन लेते हैं, नंबर ऑफ कैपेसिटीज दैट्स व्हाट. अगर मैंने बोला 100 कैपेसिटीज आर गिवन टू यू और 50 कैपेसिटीज आर गिवन टू यू, तो वही हिसाब से ईच ऑफ कैपेसिटेंस वन से फाइंड आउट द रेशियो. वही अगर मैंने सी एस अपॉन सी पी लिया तो 1 बाय एन स्क्वायर होगा, दैट्स ऑल. क्या ये क्लियर हुआ सबको? यस यस सर. ओके अभी चिराग का आवाज आया, किसका आवाज आया, चिराग तेरा आवाज आया, किसी और का आवाज आया? यस सर. ओके कम बैक नाउ. नाउ सपोज आई टोल्ड यू हमें मिला था क्यू इज टू सी भी मिला था, और मैंने बोला था कि सी है क्या सर, सी इज कैपेसिटेंस ऑफ अ चार्ज कंडेंसर. मैंने बोला सी किसके ऊपर डिपेंड होता है, तो मैंने क्या लिखा था वहाँ पे, अगर तुम इसके प्रीवियस वाला वीडियो देखोगे तो वहाँ पे क्या सर, इट डिपेंड्स ऑन द मटीरियल ऑफ द कैपेसिटर्स, इट डिपेंड्स ऑन द डाइलेक्ट्रिक मीडियम, the medium between them, it also depends on the geometry. So let us find out the formula for capacitance of a charge condenser. Students, formula for capacitance of a charge conductor is A epsilon naught A by B, which is equal to epsilon for a medium A by B. ये तुम्हारा formula है. ये देखो यहाँ से तुम्हें सीधा पता चल जाता है कि capacitance is what, directly proportional to dielectric medium, और capacitance is directly proportional to permittivity of medium. Capacitance of a charge conductor is directly proportional to the surface area of the plate of the condenser. Surface area directly proportional. Capacitance is inversely proportional to distance between the two plates. अरे देखो ये सारी चीजें क्या आती है, problems में आ जाती है. यदि तुम physics के अंदर problems वगैरह कैसे, अगर तुम्हें ये formula पता चले तो इसके अंदर देखो ratios आना शुरू हो गया, MCQs develop होना शुरू हो गया, मैं दो capacitors के बीच में ratio पूछ सकता हूँ मैं. हम ये formula derive करना चाहेंगे अभी. Let us go for the derivation. तो यहाँ पे मैंने एक प्लेट ले लिया, ये भी तुम्हारा प्लेट है. सपोज अगर मैंने मैंने इसको इसको नेगेटिवली चार्ज रिड्यूस कर दिया है, इसको पॉजिटिवली चार्ज रिड्यूस कर दिया, ठीक है, पी वन पी टू, और इस पी टू को मैंने अर्थिंग कर दिया, थिंक आंसर पे चल दिया. ओके इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन किस तरह जा रहा था, इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन सॉलिड फ्रॉम पॉजिटिव टू नेगेटिव. प्लीज ये दो पैरेलल प्लेट कैपेसिटर्स हैं, इनका सरफेस एरिया इज ए, सरफेस एरिया ए है, डिस्टेंस बिटवीन द टू प्लेट्स इज डी. हमें चाहिए ये फॉर्मूला, कैसे निकालोगे? तो ध्यान से सुना स्टूडेंट्स, अभी सपोज मैं कोई पॉइंट एम लेता हूँ, ये पॉइंट एम मैंने कहाँ पे लिया स्टूडेंट्स? तुम बोलोगे सर आपने पॉइंट एम लिया है दो प्लेट के बीच में, दो प्लेट के बीच में, नेगेटिव गेट, वो शायद P2 के नजदीक हो, P1 के नजदीक हो, या सेंटर में हो, कहाँ भी रखो कोई प्रॉब्लम नहीं. मैंने पूछा करके कैन यू टेल मी
अगर सपोज मैंने पूछा कैन यू टेल मी व्हाट एग्जैक्टली द इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी, द आंसर उसको मैंने क्या पूछा, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी एट पॉइंट पी नियर एनी शेप कंडक्टर, तो क्या आंसर जल्दी से, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी सॉरी पी नियर वेरी सॉरी इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी एट पॉइंट ए है मेरा, और एनी कौन सा शेप कंडक्टर है, पैरेलल प्लेट शेप कंडक्टर है, ये भी पैरेलल प्लेट है, तो आई वांट टू फाइंड इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी एट अ पॉइंट एम नियर एनी शेप कंडक्टर, दिस इज अ प्लेट, व्हाट विल बी माय फॉर्मूला बताओ, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी एट अ पॉइंट एम नियर एनी शेप कंडक्टर, व्हाट विल बी माय फॉर्मूला, इसको याद है, किसी को पता है, तो तुरंत जो भी वाइज होगा जिसने इलेक्ट्रोस्टैटिक्स किया होगा, अरे हाँ सर आपने बोला था गॉसस थ्योरम में दैट द टोटल इलेक्ट्रिक फ्लक्स इन अ क्लोज सरफेस इज वन अपॉन एप्सिलॉन टाइम्स परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस टाइम्स द नेट चार्ज इन क्लोज द सरफेस, फिर आपने डिराइव किया था स्फेरिकल कंडक्टर के लिए, फिर सिलेंड्रिकल कंडक्टर के लिए, फिर इनफाइनाइटली शीट के लिए, और एक जनरल स्टेटमेंट बोला था कि इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी नियर एनी शेप्ड कंडक्टर इज ऑलवेज सिग्मा अपॉन ए एप्सिलॉन जीरो, ये हमेशा ध्यान में रखना, मैंने बोला हुआ था, शायद जाओ तो पीछे वीडियो लेक्चर्स देख लेना, सिग्मा अपॉन के एप्सिलॉन जीरो या सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन फॉर अ मीडियम, ये कोई भी शेप कंडक्टर दिया होगा उसके लिए तुम ये यूज कर, एग्रीड, यहां पे सिग्मा क्या है, फिर यहाँ पे सिग्मा है चार्ज पर यूनिट एरिया, चार्ज पर यूनिट एरिया है, एग्रीड, ई को कैसे लिखोगे सर, इलेक्ट्रिकल इंटेंसिटी बिटवीन द टू प्लेट्स, पोटेंशियल बिटवीन द टू प्लेट्स एंड द डिस्टेंस, ई की इसका आंसर तो मैं वोल्ट पर मीटर होगा, कैन आई सब्स्टिट्यूट बोथ दिस वैल्यूज, हाँ सर ई की जगह पे डांस देखना भी मैं डी बाई डी डालूंगा, सिग्मा की जगह पे क्या लिखूंगा, क्यू अपॉन ए एप्सिलॉन पर मीडियम, तो देखो ई की जगह पे मैंने ये डाल दिया, सिग्मा की जगह पे ये डाल दिया, नीचे एप्सिलॉन आ गया, what exactly your formula for q is equal to, sir q is equal to c v, mujhe c ka formula chahiye, what is c, q by v, friends what is c, q by v, can I take the ratio we consider, ah sir epsilon for a medium, a ko upar lete hain b ko niche lete hain to ye ho jayega aapka q by v ho jayega, yani b ko maine yahan pe liya ye yahan pe le liya, so what is q by v, what is q by v equal to c, aa gaya tumhara formula, so what's the formula for capacitance, capacitance of a charge condenser is given by the formula epsilon for a medium a by d, epsilon for a medium a by d or k epsilon 0 a by d, is this proof clear with everybody, students clear hua ki nahi, capacitance of a charge condenser, yani kabhi bhi agar aapko 3 baje bhi tumhare mama ne utha ke pucha बेटा कैपेसिटेंस ऑफ चार्ज कंडेंसर का फॉर्मूला क्या है, तो तुम बताना चाहिए कैपेसिटेंस का फॉर्मूला C इज इक्वल टू के एप्सिलॉन नॉट ए बाई डी या एप्सिलॉन फॉर मीडियम ए बाई डी, फिर पूछा व्हाट्स द फॉर्मूला फॉर सी डी, तो तुम्हें बोलना चाहिए वन अपॉन सी एस इज इक्वल वन अपॉन सी वन प्लस वन अपॉन सी टू प्लस वन अपॉन सी थ्री, फिर पूछा पैरेलल में कनेक्ट करोगे तो सी पी इज इक्वल टू वन प्लस सी टू प्लस सी थ्री, फिर पूछा अगर एन आइडेंटिकल कैपेसिटेंस लिया फॉर एन नंबर ऑफ कैपेसिटेंस इन सीरीज एंड पैरेलल, व्हाट इज द रेशियो ऑफ पैरेलल टू सीरीज एन स्क्वायर, ये सारी चीजें तुम लोग को रिपीट करना जरूरी है, तो
Now I'll give you the formula for capacitance. When you have a dielectric medium into it and without dielectric medium, we'll be waiting for that part of it. Is that clear? And then we'll go for, agar maine kuch dielectric medium series with the apparently there, so how does it behave? So, sabse pehle, that's it. Hame formula mila hai, C is equal to K epsilon 0, A by D. Ye jo K maine likha na, students, ye dielectric medium. Isko hum aise bhi likhte hai, epsilon per medium, A by D. ये जो एप्सिलॉन है EPISLON एप्सिलॉन ये क्या है परमिटिविटी ऑफ द मीडियम है यानी ये मैंने बता चुका हूँ इट्स एन अलाउंस फॉर द इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस टू पास थ्रू इट और वो किसके ऊपर डिपेंड होता है के के ऊपर डिपेंड होता है अभी सपोज मैंने अगर सपोज मैंने कैपेसिटर लिया है ओके एंड दिस कैपेसिटर इज एयर कंडेंसर ओके ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव एंड दिस इज एन air condenser या vacuum तो क्या होगा C zero आएगा इसका formula तो K of air क्या होगा तो K of air will be one what is K of air is nearly equal to K of vacuum which is equal to one तो इसको मैं one डाल दूँ तो मेरा formula क्या होगा epsilon naught K by B आ गया agree समझ में आ रहा है लेकिन अगर suppose इसी capacitor के अंदर मैंने ये पॉजिटिव ये नेगेटिव और मैंने अंदर एक डाइलेक्ट्रिक मीडियम डाल दिया पूरा डाइलेक्ट्रिक मीडियम ये पूरा एग्जैक्टली फिट बैठा अंदर उसका मतलब ये जो कैपेसिटर्स है उनका सरफेस एरिया ए है डिस्टेंस बी है उसी डिस्टेंस के अंदर मैंने एक प्लेट बिठा दिया डाइलेक्ट्रिक तो ये है के फॉर अ मीडियम आ गया और उसका जो डिस्टेंस है वो डी तो नाउ कैन यू गिव मी द फॉर्मूला फॉर दिस सर उसका फॉर्मूला ये होगा यानी स्टूडेंट्स ये जो है ना ये जनरल फॉर्मूला मीडियम के हिसाब से लेकिन अगर मैंने सिर्फ एल लिया तो तुम्हारा ये फॉर्मूला आएगा अगर मैंने पूछा व्हाट इज सी फॉर मीडियम तो देखो क्या फॉर्मूला है तो मैं फॉर्मूला विल बी के फॉर अ मीडियम एप्सिलॉन जीरो दोनों केस में एरिया सेम है दोनों केस में डिस्टेंस भी सेम है आ गया If in case students, if I tell you to find out the ratio, suppose अगर मैं यहाँ पे ratio find out करने बोलता हूँ, okay? If in case if I happen to go for C for a medium, ये तुम्हारा equation number one है, ये equation number two है. Suppose if I say find out the ratio of 2:1, तो क्या होगा C for medium upon C for air, तो क्या answer आएगा? Sir, epsilon zero A by D, epsilon zero by D cancel हो जाएगा, तो क्या बचेगा? C for medium. क्या ये clear हुआ? जब तुम प्रॉब्लम सॉल्व करो तो तुम ये पूछेंगे फाइंड आउट द रेशियो ऑफ कैपेसिटेंस फॉर अ मीडियम कंडेंसर टू कैपेसिटेंस इन फ्री स्पेस इफ डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट गिवन टू अस 10 तो डायरेक्टली आंसर 10 ही आएगा खत्म हो गया फॉर द सेम बाकी सारे पैरामीटर सेम है एरिया सेम है डिस्टेंस सेम है सर स्टूडेंट्स क्लियर हो रहा है कि नहीं यार कुछ रिस्पांस नहीं हाँ ना यस सर यस सर राम भरोसे हिंदू ऑर्डर चलता है पता है नहीं जो तू बोले सोनिया शास्त्रिया का है ना वैसे चल रहा है देख तेरे संसार की हालत क्या हो गई भगवान कितना बदल गया इंसान कितना बदल गया सोचा था तुम लोग टेंथ में ऐसे थे कभी कभी टेंथ में ऐसे पढ़ाई की है कितनी सिंसियरली कर रहे थे डेडिकेशन अपने स्कूल्स में जा रहे थे ट्यूशन क्लासेस में डेडिकेशन से जा रहे थे अपना टाइम पे होमवर्क कंप्लीट करते थे अपनी बुक टाइम पे थे शफल अच्छी तरह से रखते थे एंड नाउ एवरीथिंग इज चेंज्ड प्लीज स्टूडेंट सी टू दैट व्हाटएवर यू डू इट यू आर डूइंग इट फॉर योरसेल्फ नॉट फॉर मी नॉट फॉर आई कैन हेल्प यू आर डूइंग इट फॉर योरसेल्फ अभी हम क्या करते हैं स्टूडेंट्स थर्ड केस लेते हैं चलो ये पहला केस सेकंड केस अभी थर्ड केस का आंसर दो थर्ड केस में मैं ये बता रहा हूँ स्टूडेंट्स कि अगर मैंने ये एक पैरामीटर के बात में लिया है अर्थ है ये पॉजिटिव है ये नेगेटिव है डिस्टेंस पूरा डी है एग्रीड एरिया सरफेस एरिया इज ए सरफेस एरिया ए है ठीक है मैंने क्या किया मालूम है इसमें पूरा मैंने डायलेक्ट्रिक को फिट नहीं कर दिया
मैंने एक सेक्शन के अंदर डायलेक्ट्रिक डाल दिया, थोड़ा सा डायलेक्ट्रिक डाल दिया है. ओके, ये एक डायलेक्ट्रिक मीडियम है, के फॉर मीडियम, लेकिन उसका थिकनेस इज लेस देन डी, तो उसका थिकनेस में टी ले रहा हूं. नाउ कैन एनीबडी गिव मी द फॉर्मूला फॉर कैपेसिटेंस ऑफ दिस पर्टिकुलर कंडेंसर. यानी पहले किसमें पूरा फिट हो रहा था, अभी इतना फिट हो रहा है, बाकी खाली है. यानी द अदर पार्ट वी कैन कंसिडर ईदर वैक्यूम और एयर. ये जो पार्ट है इसको ईदर यू कैन कंसिडर एयर और वैक्यूम. Now I want to find out C. Bolo. Anybody? C is equals to alpha naught A upon T minus T plus T upon K for a medium. Very good. This is what an excellent. This is Nadeep. Nadeep, you only answered? Yes, sir. So last lecture में आपने सिखाया था ये बात. अच्छा, ये पार्ट तो क्या मैंने सब करवा दिया था क्या? Yes, sir. तो क्यों बोल क्यों नहीं रहे हो? मैं वापस दोबारा करवा रहा हूँ. तो मैंने अब भी नोटिस किया. एक सेकेंड, क्या मैसेज किया? मैंने पढ़ा ही नहीं. क्या मैंने मैसेज किया? कुछ नहीं पढ़ा मैसेज में. तो मैसेज क्या किया? नथिंग इज डन राइट. नहीं, मैसेज नहीं किया सर, आई जस्ट नोटिस राइट नाउ. ओके, अच्छा. लेकिन जो इसके पहले वाला था वो सब ये सब डेरिवेशन हम लोग कर चुके थे क्या? नहीं. अच्छा, फाइन. तो ये मैंने जनरल एक बता दिया था. फाइन. ओके ओके, फाइन फाइन. लिसन केयरफुली, अगर मैं कैपेसिटेंस के बारे में बात करूं तो व्हाट शी सेड एक्चुअली करें. मैं देखो इसको समझने के लिए क्या करूंगा, यही फॉर्मूला का देखो मैं कैसे लिखता हूं. C इज इक्वल टू, ध्यान से सुनना स्टूडेंट्स, अगर तुम देखो तो ये वाला फॉर्मूला, तो ये एप्सिलॉन नॉट k, और k को अगर मैं डिनोमिनेटर लेता हूं तो ये d / k फॉर मीडियम आ जाएगा. तो इसी को हम ब्रेकअप में लिखते हैं. ध्यान से देखना, C इज इक्वल टू एप्सिलॉन 0 a तो आएगा. d का मतलब क्या है? डिस्टेंस बिटवीन द टू प्लेट्स. k का मतलब डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट. अब मुझे ये बताओ थिकनेस ऑफ द प्लेट कितना है? t. प्लेट का डायलेक्ट्रिक के है, तो ये जो d बाई के इसके लिए क्या होगा? तो तुम लोग सर t बाई के आए, समझ में आ रहा है? ये d का मतलब थिकनेस, ये t का मतलब थिकनेस, k फॉर मीडियम, k फॉर मीडियम. ये क्या है? ये ब्लूइंग के लिए है, लेकिन बाकी वाला क्या है सर? बाकी तो एयर है ना, उसके लिए तुम कैसे लिखोगे? सर टोटल डिस्टेंस प्लेट्स का d था, उसमें से डायलेक्ट्रिक ने टी ले लिया, तो बचा हुआ स्पेस कितना होगा? डी माइनस टी. बची हुई जो जगह होगी वो डी माइनस टी होगी. वो किससे भरी हुई है? एयर और वैक्यूम से. तो उसके नीचे मैं क्या लिखूंगा? के फॉर एयर लिखूंगा. लेकिन स्टूडेंट, व्हाट इज के फॉर एयर? वन. व्हाट इज के फॉर एयर? वन. व्हाट्स माय फॉर्मूला? माय फॉर्मूला विल बी इक्वल टू एप्सिलॉन नॉट ए अपॉन डी माइनस टी अपॉन वन प्लस students. Yes, sir. Okay, now suppose if I happen to go for capacitors in series, and sorry, if I happen to keep the part dielectric in series and dielectric in parallel, any other suppose to know the answer to that, these two formulas hamesha dhyan mein rakhna students. Okay, agar suppose maine kuch capacitors diye hai, ye first, ye second, ye third, ye fourth. Okay, abhi fourth formula. Agar suppose maine kuch capacitors diye hai, jiske thickness maine diya hai T1, T2, T3, and so on.
सीरीज स्टूडेंट्स, तो इसका फॉर्मूला क्या होगा, ध्यान से सुनना, सी इज इक्वल टू एप्सिलॉन नॉट ए अपॉन, मैंने क्या किया है अलग अलग डायलेक्ट्रिक दिया है जिसका थिकनेस टी वन टी टू टी थ्री टी एन है और एन नंबर ऑफ, इसलिए क्या होगा टी वन, अगर टी वन है तो उसका डायलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट टी वन होगा, ये है टी टू तो इसका डायलेक्ट्रिक कॉन्स्टेंट टी टू होगा प्लस टी एन अपॉन टी एन, क्या ये क्लियर हुआ, ये हुआ फॉर्मूला सी इफेक्टिव किसके लिए, फॉर एन कैपेसिटर्स कनेक्टेड इन सीरीज हैविंग थिकनेस टी वन टी टू टी थ्री एंड टी एन, इसके रिलेटेड प्रॉब्लम पूछेंगे स्टूडेंट्स। वो ही अगर सपोज मैंने पैरेलल के लिए लिया, लास्ट फॉर्मूला अरेंजमेंट ऑफ, अरेंजमेंट ऑफ क्या किया मैंने, एन कैपेसिटर्स, अरेंजमेंट ऑफ एन कैपेसिटर्स इन पैरेलल, ओके इन पैरेलल, लेकिन उनका मैंने एरिया क्या लिया है, एरिया ऑफ ईच मैंने लिया है ए वन ए टू ए एन, गेटिंग इट, और इनका सबका जो थिकनेस है, गेटिंग इट, सबका थिकनेस क्या हो जाएगा, इट्स एन टाइम्स डीवी कंसीडर, क्योंकि तुम्हारा जो एरिया तुम देखोगे ना तो लास्ट क्या होगा, मान लो तुम्हारा एरिया विल बी ए टाइम्स एन वी कंसीडर विच कैन राइट ऑन दिस, तो इसका इफेक्टिव कैपेसिटेंस क्या होगा, सो जिसके हिसाब इफेक्टिव कैपेसिटेंस एप्सिलॉन नॉट ए फॉर हाउ मच एन टाइम्स इनटू ब्रैकेट क्या होगा ए वन प्लस ए टू प्लस ए एन, यानी सारे एरियाज को मैंने ऐड कर दिया स्टूडेंट्स, ये सारे एरियाज को मैंने ऐड कर दिया और ए बाय एन लिख दिया मैंने, आई गेटिंग इट, फॉर ऑल ऑफ देम वी कंसीडर, सो दिस इज हाउ वी कंसीडर फॉर कैपेसिटेंस इन पैरेलल कैपेसिटेंस इन सीरीज, ये दो फॉर्मूलास तुम्हें बहुत ही ध्यान में रखना होगा, इज दिस क्लियर स्टूडेंट्स, तो जब भी तुम फॉर्मूलास ध्यान रखो तो पहला वाला ध्यान में रखना, सेकेंड वाला ध्यान में रखना, थर्ड वाला फोर्थ वाला एंड फिफ्थ वन, और ये जनरल फॉर्मूला है, कैन आई इरेज दिस स्टूडेंट्स, यस सर and the two short concepts for the chapter. Now we'll be going for your next part to consider is, okay? To derive the formula for work done or energy stored in a capacitor. Okay? Work done of electrostatic potential energy. In a capacitor or work done in order to store a charge in a capacitor. Okay, the formula kya hai? Work done on electrostatic potential energy. Students, formula hoga Q square by 2C. Aur ye answer joule mein hoga. Agreed? Q ka matlab charge, C ka matlab capacitance. Ye formula ko hum do tarike se bhi likh sakte hain. अगर मुझे मालूम है Q is equal to CV है स्टूडेंट, ध्यान से देखना, ये तुम्हारे डेरिवेशन से आएगा, दूसरे तो फॉर्मूलास तुम्हें MCQs में भी यूज होंगे, अगर सपोज मैंने Q को CV डाल दिया स्टूडेंट्स, तो ऊपर क्या आएगा C square V square, नीचे C कैंसिल हो जाएगा, थोड़ा सा वर्क डन और इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी हाफ CV square, बहुत सारे MCQs तुम ये लेके सॉल्व करोगे, यानी स्टूडेंट्स अभी ये लेता है ना तो ये फॉर्मूला भूल जाता है, डेरिवेशन वाला फॉर्मूला भूल जाता है और ये याद रह जाता है स्टूडेंट्स को कि वर्क एनर्जी स्टोर्ड इन द कैपेसिटर इज हाफ सीवी स्क्वायर, लेकिन ये कहां से मिला, यहां से मिला है, अगर सपोज मैंने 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 सी को क्यू बाई वी डाल दिया, सी को क्यू बाई वी आई गेटिंग इट, तो क्यू वी ऊपर आ जाएगा, तो व्हाट एग्जैक्टली वर्क डन और इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी व्हाट एग्जैक्टली कंसीडर,
C को इफ आप इनपुट Q by V, yes, तो क्या होगा? बोलो. Agreed. Is this clear, students? This answer will be in Q. ये बहुत कम यूज हो रहा है, ये ज्यादा यूज होगा और ये रेयरली यूज होगा, लेकिन हमेशा जब भी तुम सॉल्व करोगे तो इसको पहले प्रेफरेंस देना, क्योंकि ये तुम्हारा प्रूफ के हिसाब से, इंटीग्रेशन के हिसाब से. Is this much clear with all of you? Students, क्या ये क्लियर हुआ? अभी हम इसको डिराइव करेंगे. Now, ध्यान से सुनना students, okay? सोचो कि मैंने कैपेसिटर दिया है, ये अर्थ है, ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव, नेगेटिव इट. The distance between the two plates is d and surface area is a. अगर मैंने पूछा students, can you give me the formula for q maximum to be stored in a capacitor? तुम क्या बोलोगे? C into v. यानी ये maximum potential difference applied. अगर तुम maximum potential difference apply करोगे तो charge भी maximum होगा. इसके beyond क्या होगा? Charge store नहीं होगा. तो ये इसका maximum capacitance है. और वो हमेशा we consider is constant रहता है. क्योंकि ये किसके ऊपर depend है? सर, इसका ज्योमेट्री के ऊपर डिपेंड है, मटेरियल के ऊपर डिपेंड है. आप मटेरियल चेंज नहीं कर रहे हो, आप ज्योमेट्री नहीं चेंज कर रहे हो, और अंदर ये सोचो ना, मैंने एरिया डायलेक्ट्रिक भी वो भी मैंने कांस्टेंट रखा है, तो ये सी हमेशा कांस्टेंट रहेगा. क्या ये तुम्हें इक्वेशन नंबर वन क्लियर है? एग्री. यानी अगर मुझे मैक्सिमम कैपेसिटेंस के लिए जाना है तो मुझे मैक्सिमम वोल्टेज देना पड़ेगा, लेकिन मैं क्या कर रहा हूँ मालूम है? ये कैपेसिटर को मैंने वोल्टेज दिया है वी, जो मैक्सिमम से कम है. मैक्सिमम से कम है लेकिन इनफाइनाइटेसिमल नहीं है, छोटा वाला वोल्टेज नहीं है, कुछ वोल्टेज दिया लेकिन इससे कम है. कैपेसिटेंस तो वही रहेगा क्योंकि वो तो कांस्टेंट है भाई. चार्ज क्या होगा? सर, आपने जब वोल्टेज कम कर दिया है तो चार्ज भी तो कम होगा ना. जितना वोल्टेज उतना चार्ज, वोल्टेज बढ़ाओगे तो चार्ज बढ़ेगा, वोल्टेज जब मैक्सिमम होगा तो चार्ज मैक्सिमम होगा, सी तो कॉन्स्टेंट रहेगा. क्या ये क्लियर हुआ? यस सर. अभी हम क्या करेंगे? अभी हम इसके ऊपर एक छोटा सा और पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करते हैं. यानी व्हेन आई ऐड अ पोटेंशियल डिफरेंस ऑफ वी प्लस डीवी, स्टूडेंट्स, लेट अस से दैट एन एडिशनल चार्ज ऑफ डीक्यू इज डिपॉजिटेड. दैट मींस कैन आई से ऑलरेडी यहाँ पे चार्ज, ध्यान से सुनो, ऑलरेडी यहाँ पे चार्ज पॉजिटिव था, यहाँ पे चार्ज नेगेटिव था. अगर मैंने कोई एक छोटा सा और पोटेंशियल ऐड कर दिया है जो बहुत ही छोटा है, व्हाट इज amount of charge deposit is dq, लेकिन ये जो charge हम deposit कर रहे हैं students, ये है तुम्हारा deposited charge. अगर मैं इसको deposit कर रहा हूँ तो क्या मैं कुछ काम कर रहा हूँ? क्या मैं कुछ काम कर रहा हूँ? तुम बोलोगे हाँ सर, आप कुछ काम कर रहे हो, क्योंकि भले आपने ये dq छोटा charge है तो positive, ऊपर से आप इसको deposit कर रहे हो क्योंकि आपने voltage बढ़ा दिया है, वो भी वोल्टेज छोटा वोल्टेज बढ़ाया है, लेकिन बढ़ाया तो है, उसी हिसाब से वो चार्ज वहां पे डिपॉजिट हो रहा है. अगर चार्ज डिपॉजिट हो रहा है, ऑलरेडी पहले पॉजिटिव चार्ज था, ये चार्ज तो इसको रिपेल करना चाहता है, लेकिन फिर भी आपने इसको डिपॉजिट किया है, यानी हैव यू डन सम वर्क? यस, यहां पे वर्क इज डन अगेंस्ट इलेक्ट्रो static force of repulsion. Students, ये सब कुछ चीजें तुम्हारी बुक्स के अंदर नहीं लिखी होगी, ये कंसेप्ट है. इससे हम फाइंड आउट कर रहे हैं फॉर्मूला फॉर वर्क डन. द वर्क इज डन अगेंस्ट इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ रिपल्शन, एंड दिस वर्क डन, एंड दिस वर्क डन गेट्स स्टोर्ड इन कैपेसिटर in the form of electrostatic. What is UE? Electrostatic potential energy. Because work and energy correlated. Hai pata chala hum log kya find out kar rahe hai? Arey haan sir, you are trying to perform work in order to deposit a charge. Work ka formula kya hoga? Sir, jab tak hume maloom hai ki V is equal to W upon Q. तो वर्क का फॉर्मूला क्या होगा? सर, वर्क का फॉर्मूला विल बी इक्वल टू V into dQ, क्योंकि dQ डिपॉजिट है.
तो सर आपने वी क्यों लिखा, आपने तो वी प्लस डी लिया था। अगर आप वी क्यों लिखते हो स्टूडेंट्स, यहाँ पे वी प्लस डी होगा, लेकिन ये डीवी इतना छोटा है कि इसको मैं निगलेक्ट कर सकता हूँ, तो मैंने डीवी को यहाँ पे निगलेक्ट किया है स्टूडेंट्स, इसलिए मैंने ये वी लिया। कौन सा वी लिया, ये वाला सेकेंड इक्वेशन का वी लिया। क्या ये क्लियर हुआ, यहाँ से वर्क डन इज इक्वल वी इनटू डी, क्या इतना क्लियर हुआ? अरे हाँ या ना तो बोलो, हाँ या ना तो बोलो, रुला रहे हो, रुलाओगे क्या, रुलाओगे क्या, ये भगवान क्या हो गया। अच्छा तुम्हारा टाइम आ रहा है, इसलिए टाइम आ रहा है स्टूडेंट्स, ठीक है ठीक है। सो वर्क डन इज इक्वल टू, ये छोटा भी है, ये छोटा बच्चे को, ये छोटा भी को कैसे लिखूंगा सर, छोटा भी को हम लिखेंगे स्मॉल क्यू, कैपेसिटेंस इज कांस्टेंट इनटू डी क्यू। आर वी ट्राइंग टू फाइंड आउट वर्क डन फॉर स्मॉल डिपोजिशन, और वी वांट टू फाइंड आउट वर्क डन फॉर टोटल डिपोजिशन ऑफ क्यू, टोटल डिपोजिशन ऑफ क्यू चाहिए मुझे, आई वांट द टोटल वर्क डन एट मैक्सिमम वोल्टेज। तो क्या करोगे, गो फॉर इंटीग्रेशन, गो फॉर इंटीग्रेशन। What is integration of dW students? W सब लोगों ने मैथ्स पढ़ा होगा। What is C? Sir, C is a capacitance, constant, constant, constant. किसके ऊपर डिपेंड होता है? Sir, वो ज्योमेट्री के ऊपर डिपेंड होता है, मटेरियल के ऊपर डिपेंड होता है और मीडियम के ऊपर है। सर ज्योमेट्री आपने चेंज नहीं किया, सरफेस एरिया सेम रखा, डिस्टेंस सेम रखा, मीडियम सेम है, तो C कॉन्स्टेंट होगा, तो सर 1/C बार आ जाएगा। कॉन्स्टेंट टर्म्स कैन नॉट बी इंटीग्रेटेड। What is integration of Q into dQ? Q square by 2. From smaller value of Q, which is equal to zero, to larger value capital Q, तुम्हें maximum charge चाहिए। देखो आगे तुम्हारा formula, upper limit minus lower limit, upper limit is Q square, capital square minus zero square, what's the amount of work done? Work done is equal to Q square by 2C. Does this work get converted into electrostatic potential energy? Yes, and this unit will be a क्या ये क्लियर हुआ? यस सर। यस यस क्लियर। दस कैन ब्रेक इन टू डिफरेंट वेज, ये तुम्हारा फॉर्मूला होगा। एग्रीड स्टूडेंट्स? यस। Now the last part is the Wendy Graph generator. Now we consider. ये जो Wendy Graph generator है क्या स्टूडेंट, अभी आंसर सुनना। Wendy Graph generator is simple concept of what you know, to have maximum amount of charge deposited and to have maximum capacitance. So capacitance बढ़ाने के लिए। यानी ये Wendy Graph generator किस लिए यूज होता है मालूम स्टूडेंट्स? ठीक है। Wendy Graph generator is used, students, in order to understand nuclear disintegration, radioactivity and nuclear disintegration. Iska main use hai disintegration of nuclei ke bare mein karna hai, isotopes form karna hai, radioactive isotopes karna hai, nuclear structure, nuclear reaction, sterilization of food materials. Uske liye hum Wendy Graph ka zyada use karenge. अभी Wendy Graph जनरेटर है क्या? Wendy Graph जनरेटर के अंदर तुम कैपेसिटेंस बढ़ा सकते हो स्टूडेंट्स एट अ वेरी हाई वोल्टेज। ये जो Wendy Graph जनरेटर स्टूडेंट्स, इट इज ऑपरेटेड एट व्हाट? इट इज ऑपरेटेड एट अ वेरी हाई पोटेंशियल डिफरेंस ऑफ 10^7 वोल्ट। उसको ऑपरेशन ज्यादा चाहिए, आई गेट इट, उसको एक डीसी सप्लाई चाहिए, इट शुड हैव अ वेरी हाई डीसी सप्लाई ऑफ अराउंड 50 किलो वोल्ट्स। और यहाँ पे जो वोल्टेज जो एग्जिस्ट होगा वो 10^7 वोल्ट होगा। अभी ये Wendy Graph जनरेटर कैसे दिखता है, एक सिंपल कंसेप्ट में बोलता हूँ। एक थोड़ा सा डोम शेप स्ट्रक्चर होता है स्टूडेंट, ध्यान से देखना, ये डोम शेप स्ट्रक्चर है। यहाँ पे एक पुली है और यहाँ पे एक पुली है, हाउ टू अंडरस्टैंड दिस। और ये पुली के यहाँ पे एक सिल्क का बेल्ट है, एग्रीड, सिल्क का बेल्ट है। और यहाँ पे तुम्हारा एक डिस्चार्ज वाला है, अ ट्यूब विच डिस्चार्जेस द चार्ज। नाउ ये जो पूरा तुम्हारा सिस्टम है वो पूरा एकदम इंसुलेटेड है, पूरा पैक है,
And it's filled up with what? It's filled up with a gas, non-conducting gas. You can consider freon, insulator hai. यानी तुम नाइट्रोजन भी ले सकते हो, फ्रियॉन भी ले सकते हो, जो इंसुलेशन की तरह बिहेव करता है, और वो गैस एकदम हाई प्रेशर से भरा हुआ है। तो एक तुम्हारा मेटालिक डोम है, ये तुम्हारा पुली है, ये तुम्हारा ट्यूब है जहाँ पे चार्ज इज बीन प्रोड्यूस और उसको एक्सेलरेट कराते हैं। अभी तुम क्या करोगे, ये जो सिल्क थ्रेड है ना स्टूडेंट, उसके आजू बाजू में कोम रखोगे, यहाँ पे कोम और यहाँ पे कोम, और उसको कनेक्ट करोगे। ये जो कोम है इट इज कनेक्टेड टू वॉट, एक्सटर्नल डीसी सप्लाई। ये जो डीसी सप्लाई है वो यहाँ पे, और उसको अर्थिंग देके रहते होंगे। यानी स्टूडेंट्स ये जो इसका मैं मॉडिफाइड डायग्राम बना, ये पुली ये है, ये दूसरा पुली है, इसके ऊपर से सिल्क थ्रेड पास हो रहा है, ये पी वन है, ये पी टू। अभी ध्यान से देखना, इसके बाजू में ये एक मेटालिक कोम है, कंगी कंगी जैसे चार डंडी वाले, जिसका टिप पॉइंटेड है, जिसका टिप पॉइंटेड है। यहाँ पे भी तुम देखोगे ना तो यहाँ पे भी कोम है स्टूडेंट्स, लेकिन ये वाला कोम क्या मालूम है, ये इसके साथ कनेक्टेड है डोम के साथ में, और नीचे वाला कनेक्टेड टू द सप्लाई वोल्टेज। क्या क्लियर हुआ, इतना बेसिक क्लियर हुआ? अभी तुम शुरू करो। चलो जैसे तुमने शुरू करोगे तो क्या करेगा, ये पुली फंक्शन करना शुरू करेगा, यानी ये सिल्क थ्रेड मूव करना शुरू करेगा पुली की वजह से, एग्रीगेट। लेकिन जैसे तुम्हारा ये कोम सिल्क थ्रेड के नजदीक आएगा क्या होगा, दोनों के बीच में बहुत ही छोटा गैप है स्टूडेंट्स। ये जो मेटल के कोम है और सिल्क थ्रेड के बीच में बहुत छोटा गैप है, उस गैप में है क्या, एयर। उस गैप में है क्या, we consider as air which starts ionizing, that means we have these gases which are starting ionizing. यानी at high voltage what happens, it starts getting ionized. जैसे वो ionized होता है, what exactly we consider, friction create होता है, और उसे क्या होगा, एक charge develop होगा. What is the charge developed? We consider it's a charge induced on the belt will be positive. Of course, electron क्या है? Negatively charged. Are you getting it? So electron, sorry, ये metal को मैं negatively charged we consider. Free electrons we consider in that case. Are you getting it? So that will try to drag in that case outside. So charge superficial यहाँ पे क्या होगा? यानी अगर मैं यहाँ पे लेता हूँ students negative है, यहाँ पे positive होगा. वापस नेगेटिव होगा, बेल्ट के ऊपर पॉजिटिव आएगा, यानी बीच का जो एयर होगा वहां पे पॉजिटिव नेगेटिव होगा, बेल्ट के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आएगा, कोम के ऊपर नेगेटिव चार्ज इंड्यूस हो गया। तो देखो बेल्ट के ऊपर कौन सा चार्ज आएगा, पॉजिटिव। तो ये बेल्ट किस तरफ जा रहा है, ऊपर की तरफ जा रहा है, क्योंकि मोटर तुमने शुरू कर दिया, ये डीसी मोटर है, डायरेक्ट करंट सप्लाई मोटर है। तो तुम्हारा पॉजिटिव चार्ज ऊपर गया, ऊपर गया, ऊपर गया, ऊपर गया, जैसे ऊपर गया ऊपर वाला कोम क्या करेगा, वो पॉजिटिव चार्ज खींच लेगा, और वो पॉजिटिव चार्ज किसको दे देगा, ये डोम को देगा, एंड द चार्ज गेट्स इंड्यूस ऑन द सरफेस। ये हुआ तुम्हारा कंसेप्ट। अभी देखो क्या हो रहा है, अभी तुम क्या करोगे, ये तुम्हारा जो ट्यूब है इसमें एक एक तुम पॉजिटिव चार्ज ऑलरेडी बाहर से इंड्यूस करके रख दो, फॉर एग्जांपल चार्ज एक प्रोटॉन या अल्फा पार्टिकल, वैसा वाला चार्ज तुमने यहाँ पे ऑलरेडी डिपॉजिट करके रखा है। प्लीज ये चार्ज इसकी वजह से पैदा नहीं हुआ, ये ऑलरेडी तुम लोग ने रखा हुआ वहां पे पहले से ही है, ये डिटेक्टर के हिसाब से। अभी देखो बाहर का चार्ज पॉजिटिव, ये पॉजिटिव, तो होगा क्या, ये चार्ज इसको रिपेल कराएगा। ये जो चार्ज जितना तुम उसको नंबर ऑफ चार्ज डिपॉजिट करोगे, एक स्ट्रॉन्ग पोटेंशियल क्रिएट होगा 10^7 वोल्ट का, और वो क्या करेगा, इस चार्ज को एक स्ट्रॉन्ग रिपल्शन देगा, और ये इसका मोशन एक्सेलरेट होगा, तो तुरंत एक्सेलरेट करके नीचे आ जाएगा, और सामने मैंने क्या रखा, रेडियो एक्टिव सब्सटेंस। समझ आ रहा है, अ न्यू स्टेबल एलिमेंट को मैं अनस्टेबल बना दूंगा, दैट इज कॉल्ड रेडियो एक्टिविटी। तो इसको एक्सेलरेट करने के लिए हम ये पूरा खेल कर रहे हैं, और वो क्या करेगा, जाएगा सब्सटेंस के अंदर, और वो सब्सटेंस के न्यूक्लियस के अंदर चला जाएगा, न्यूक्लियस को डिस्टर्ब करेगा, एंड दैट बिकम्स रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स, और वो आइसोटोप्स हम यूज करते हैं फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ कैंसर। कोबाल्ट 60 इज यूज फॉर द ट्रीटमेंट फॉर ल्यूकेमिया, सोडियम 24 फॉर ब्लड डिसऑर्डर, फॉस्फरस 30 फॉर द ट्रीटमेंट फॉर कैंसर, यू कंसिडर गेटिंग इट, आयोडीन 131 इज अ ट्रीटमेंट फॉर गोइटर। ये सारे क्या है, रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स है। तो आइसोटोप्स बनते कैसे हैं, ये पॉजिटिव चार्ज को हम लोग ने एक्सेलरेट करा दिया, लेकिन पॉजिटिव चार्ज को मूव कौन करा रहा है, ये डोम शेप, इसके कौन से चार्ज मिले, ये सिल्क थ्रेड से मिले। अभी इसका मुझे कैपेसिटेंस बढ़ाना है, तो कैसे बढ़ाओगे, सो सिंपल,
फॉर्मूला क्या है? क्यू इज इक्वल टू सी वी, आपको सी चाहिए तो सी कैसे लिखोगे? सर सी इज इक्वल टू क्यू बाई वी. फिर स्टूडेंट, व्हाट्स द फॉर्मूला फॉर पोटेंशियल ऑफ अ चार्ज कैपेसिटर? व्हाट्स द फॉर्मूला फॉर पोटेंशियल ऑफ अ चार्ज कैपेसिटर? Anybody? Spherical conductor. What is the formula for potential? Yaad hai na? 1/4πε0 a for medium q by r. It's one formula. Dekho q aur q cancel ho gaya. So can you tell me what's the formula for capacitance of a Venn diagram generator? Ye formula ye tumhari textbook mein bhi di hai. 4πε0 a for a medium to capital. यानी अगर किसी ने तुम्हें रात को 2 बजे भी पूछा स्टूडेंट व्हाट्स द फॉर्मूला फॉर कैपेसिटेंस ऑफ अ वेंडीग्राफ जनरेटर, तो 4πε0k मीडियम इनटू आर फॉर्मूला आएगा. ये जो 4πε0k क्या है? कांस्टेंट है. यानी कैपेसिटेंस ऑफ अ वेंडीग्राफ जनरेटर किसके ऊपर डिपेंड होता है? रेडियस. सपोज अगर कोई एक स्टूडेंट को बोला गया कि वेंडीग्राफ जनरेटर बनाओ, उसने रेडियस ये लिया, दूसरे ने उसका रेडियस डबल लिया, तो जैसे रेडियस बढ़ाओगे कैपेसिटेंस भी बढ़ेगा, ज्यादा एक्सेलरेटेड मोशन मिलेगा, ज्यादा वोल्टेज मिलेगा. इज दिस क्लियर स्टूडेंट्स? स्टूडेंट्स इज इट क्लियर टू ऑल ऑफ यू ऑल? यस सर. फाइन. That is what the end of this particular chapter is. Okay. Homework के लिए students ये ध्यान में रखना. Students, I want you all to solve पहले तो solve examples for homework. Are you getting it? And solve the unsolved problems also for homework next lecture. Okay. And kindly post the work into the group also in that case. Okay. If the doubts होंगे, we'll discuss the doubts in that case and we'll move further ahead with the new chapter also. Is that clear, students? Yes, sir. So the book bag questions, sir. Right? Pardon? The book bag questions of the chapter, yes. We have to solve. First, go to the solved problems in that case, and then go for the say unsolved problems. Karna problems karna. Question okay. Answers तुम मुमकिन कर लेना बाद में, लेकिन problems solve करना चाहिए. Okay, sir. Okay. Yes, sir. Chala. We'll wind up the sessions. Okay. Okay. Bye. Thank you, sir. Bye. Bye. Bye, sir. Thank you, sir. Most welcome. और पढ़ाई करते रहो.